कमजोरी के मरीज सुन, मुझे सरसों के तेल में सेक कर अपने घुटनों पर लगा ले। तेरे घुटनों से आने वाली आवाज बंद हो जाएगी, पत्थर जैसे मजबूत हो जाएंगे, ताकत भर दूंगा। जल्दी कर। अरे सुन, हड्डियों में दर्द है तो चुप मत बैठ। निर्गुंडी के पत्तों का पेस्ट लगा, पुराने से पुराना दर्द भगा दूंगा, सूजन कम कर दूंगा, घुटनों में फिर से ताकत भर दूंगा। देर मत कर। हड्डियों की आवाज आ रही है? इस उम्र में क्यों कमजोरी पाल रहा है? मुझे घी में सेक के खा, तेरी हड्डियों में जान डाल दूंगा, ताकत भर दूंगा और शरीर मजबूत बना दूंगा। ओए सुन, हड्डियां कमजोर हो गई हैं, उठते बैठते आवाजें आती हैं। गुड़, तिल, देसी घी मिलाकर लड्डू खा, स्वाद भी मिलेगा और तेरी हड्डियां भी मजबूत होंगी।